सेकंड लैक्टेशन, 1 सप्ताह की ब्याई नीचे फीमेल काफ, 16-17 के जी दूध मौके पे तैयार। वीडियो को ले लें। फुल हाइट फुल लेंथ, ब्लैक जड, बिल्कुल काली पूछ में, फीमेल काफ, 5-6 दिन की ब्याई। तांदना देख लो, बिल्कुल कच्ची ब्याई। मैक्सिमम सप्ताह की ब्याई मुश्किल से, वैसे तो 3-4 दिन की